entry both equal at the hundreds place, move to the tens place. Friends, welcome back to my YouTube channel, Unlock Your Learning. Friends, today we are going to discuss about NCERT Maths Class 6, Chapter 1, Knowing Our Numbers. Namaskar dosto, aapka swagat hai mere YouTube channel, Unlock Your Learning par. आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे एनसीईआरटी मैथ्स क्लास 6 की पहले चैप्टर अपनी संख्याओं की जानकारी के बारे में. सो लेट अस बिगिन. सो फर्स्ट थिंग आई एम गोइंग टू टेल यू फ्रॉम दिस चैप्टर इज दैट वी फर्स्ट थिंग दैट इज कंपेयरिंग नंबर्स. नाउ व्हाट इज कंपेयरिंग नंबर्स? फॉर एग्जांपल यू आर गिवन विथ two numbers and you have to compare them. So basically you have to find which is the greater value and which is the smaller value. Let us take an example here, 21 and 78. तो दोस्तों सबसे पहली चीज मैं आपको इस चैप्टर से बताने जा रहा हूँ, इस पार्ट से बताने जा रहा हूँ, वो है संख्याओं की तुलना, कंपेयरिंग नंबर्स. तो यहाँ पे मैंने दो संख्या ले ली है, 21 और 78. तो चलिए देखते हैं इनकी तुलना कैसे करते हैं. सो फर्स्ट फ्रेंड्स ओवर हियर, इफ यू हैव टू कंपेयर 21 एंड 78, वी यूज थ्री साइंस, ग्रेटर दैन, इक्वल टू एंड स्मॉलर दैन. ओके, सो दीज आर द थ्री साइंस वी यूज. First, let us see each one of them one by one. So, equal sign is same. It is very easy. First, see this. So, that is same value here. Same value. Okay. And over here even, it will be the same value. So, see for example, we have over here, let's take a number. Let us say 55. And 55, and now we have to compare them. So you can see both are the same. So what sign will we put? Equal to sign over here, that is 55 and 55. So equal to sign, that means both have the same value. And friends over here, let us take one more example. Now we will see this sign, which is greater than. So let us say this example only over here, 21 and 78. Now see which sign will you put here. Now you need to keep this in mind. Whenever you have this is the open end. This is the open end. And open end will face towards the greater value. Towards the greater value. And this is the closed end. Closed end, okay. So closed end will face towards the smaller value. So over here 21 and 78, see smaller is 21 and greater is 78. So closed one will be towards 21 and open one will be towards 78. तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ इन तीन चिन्हों के बारे में. पहला है बड़ा, दूसरा है बराबर और तीसरा है छोटा, जिसको हम कहते हैं greater than, equal to, less than. तो यहाँ पर देखिए हमने पहला example जो लिया है, पहला हमने उदाहरण जो लिया है वो है 55 और 55. अब इसमें हम देखते हैं कैसे हम ये बराबर चिन्ह का उपयोग करते हैं. तो इससे हमें इसके नाम से पता चल जाता है, जब दोनों संख्या बराबर होती हैं तब हम इस चिन्ह का यूज करते हैं, तब हम इस चिन्ह का इस्तेमाल करते हैं. दोस्तों यहाँ पर देखिए ये चिन्ह और ये चिन्ह, इन दोनों का इस्तेमाल करने के लिए आपको एक चीज को ध्यान में रखना है. जैसे कि मान लीजिए हमने ये चिन्ह लिया है जो कि है ये वाला, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये है इसका क्लोज्ड एंड जो कि है इसका बंद किनारा. तो इस पे जब भी यहाँ पे बंद किनारा है, ये हमेशा जो आपकी छोटी संख्या होती है उसकी तरफ रहेगा. और यहाँ पे देखिए यहाँ पर है एक खुला किनारा, तो ये खुला किनारा हमेशा बड़ी संख्या की ओर रहेगा. तो जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं 21 और 78, इसमें देखिए 21 छोटा है 78 से. तो यहाँ पे हमने जो यहाँ पे देख सकते हैं जो बंद किनारा होता है उसको हमने छोटी संख्या की ओर बनाया है, और जो खुला किनारा होता है उसको हमने बड़ी संख्या की ओर बनाया है. नाउ फ्रेंड्स ओवर हियर यू नीड टू कीप दिस इन माइंड, इफ यू हैव इवन दिस साइन राइट हियर देन इवन द सेम थिंग विल अप्लाई. व्हाट एज यू कैन सी ओवर हियर this sign is already made here. What this is trying to say, whenever you have, let us take one more example, 31 and let's take 18.
Now you need to see how to compare them. Now again, both are not equal, they don't have the same value. So we will be selecting any one sign out of these two. Now see here, again apply that same thing. Open end will face towards the greater value and the closed end will face towards the smaller value. So over here you see this figure, over here 31 and 18, which is greater? 31. So what you will do is, well, we will make the open end towards. So yahan pe aap dekh sakte hain ki maine ek aur udaharan liya hai jisme hamare paas sankhya hai 31 aur 18. Ab hame iski bhi tulna karni hai, to iske liye hame phir se in teen chinhon ka upyog karna hoga. To jahan pe aap dekh sakte hain, maine aapko bataya hai, jo band kinara rehta hai wo hamesha choti sankhya ki or rehta hai aur jo khula kinara rehta hai वो हमेशा बड़ी संख्या की ओर रहता है. तो यहाँ पे देखिए 31 और 18 है, तो इसमें देखिए 31 बड़ा होता है 18 से. तो यहाँ पे हम ये खुला जो चिन्ह है, जो खुला किनारा है, वो बड़े संख्या की ओर है, और यहाँ पे जो बंद किनारा है ये छोटी संख्या की ओर पे है. तो बच्चों आपके लिए एक मैं उदाहरण लिखता हूँ यहाँ पे, जैसे कि मेरे पास में 45 and 23. तो इसकी तुलना कीजिए, चलिए बताइए जल्दी से कौन सा बड़ा है और कौन सा छोटा है. सर जी, 45 और 23 में 45 बड़ा नंबर है जिसके ऊपर बड़ा किनारा आएगा, और 23 छोटा नंबर है जिसके ऊपर छोटा किनारा आएगा. बिल्कुल सही. यहाँ पे 45 की ओर पे हमने यहाँ पे खुला किनारा करा है, और यहाँ पे 23 की ओर पे हमने बंद किनारे को बनाया है. फ्रेंड्स लेट्स टेक वन मोर एग्जाम्पल. फॉर एग्जाम्पल वी हैव 291 एंड वी हैव लेट अस से 354, एंड अगेन वी हैव टू कंपेयर देम यूजिंग दिस साइन, ग्रेटर दैन, इक्वल टू और स्मॉलर दैन. नाउ सी हियर, ओवर हियर दे हैव 3 डिजिट्स, ईच नंबर हैज 3 डिजिट्स, सो स्टार्ट कंपेयरिंग. And also keep this in mind, the numbers should have the same number of digits. Till now we were doing 2 digits number, so it was easy, and 1 digits even, so it was easy. But here we have 3 digits, so keep that in mind. Now 291 and 354. Over here see, 354 and 291, if you will compare, start from the left side to compare. Take the first digit on the extreme left of each number. So we have 2 here and 20. 2 here and 3 here, so 2 and 3. Now see which is greater. So 3 is greater, so open end will face towards 3 and closed end will face towards 2. That means this number is greater than this number. That means 354 is greater than 291. Dosto, ek aur udharan maine yahan pe liya hai jisme hamare paas mein sankhya hai 291 and 354. अगेन आपको इसकी तुलना करनी है, तो तुलना करने के लिए हमें इन तीन चिन्हों का प्रयोग करना है जैसा कि आपने अभी देखा है. और जब भी हम अभी यहाँ से तुलना करने चालू करेंगे, हम बाईं तरफ से शुरू करेंगे. तो पहला नंबर, पहली संख्या जो है वो है 291. तो इसके बाईं तरफ में जो अंक आता है वो है 2, तो यहाँ पे हम 2 ले लेंगे. और इसके देखिए 354, इसके बाएं तरफ में आता है 3, तो यहाँ पे 3 ले लेंगे. अब इन दोनों की तुलना कर लीजिए तो आपको जवाब ऐसे ही मिल जाएगा. तो 2 और 3, 3 बड़ा है 2 से, तो यहाँ पे खुला किनारा 3 की ओर और बंद किनारा 2 की ओर. तो यहाँ पे अब जैसे आपको पता चला है 3 बड़ा है, तो 3 यहाँ से आता है 354 से, और 2 छोटा है तो वो आता है 291 से. तो जैसा कि देख सकते हैं 354 जो है, यहाँ पे हम ये चिन्ह लगा देंगे जो यहाँ पर है, यानी कि 354 291 से बड़ा है. लेट्स टेक वन मोर एग्जाम्पल. फॉर एग्जाम्पल वी हैव 4495 कंपेयर टू 4673. नाउ स्टार्ट कंपेयरिंग देम यूजिंग दीज 3 साइंस. स्टार्ट फ्रॉम द लेफ्ट, वी हैव 4 हियर एंड वी हैव 4 हियर इवन. Now what we do, both are same, so we will put equal sign, but that does not mean that both of these numbers are of the same value. What we need to do is, we will move one step to the right of each number. So we have here 4 and here we have 6. So see, now compare them, which is greater? Obviously 4
and 6. Over here you see which is greater. 6 is greater, so open end will be towards 6 and closed end will be towards 4. That means we have got the answer, that is 4673 is greater than 4495. दोस्तों एक और उदाहरण की मदद से समझने की कोशिश करते हैं हम लोग. तो दो संख्या है हमारे पास में 4494 और 4673. हमें इनकी तुलना करनी है और वो भी इन तीन चिन्हों की प्रयोग करके. तो यहाँ पे देखिए, हमने जैसे आपको बताया था बाईं तरफ से शुरू करिए. तो पहली संख्या है 4495, बाईं तरफ में है 4, ठीक. और इधर में देखिए 4673 के बाईं तरफ में है 4. तो अब ये दोनों तो बराबर हैं, तो हम यहाँ पे बराबर का चिन्ह लगा सकते हैं. पर इसका मतलब ये नहीं है कि ये दोनों संख्या बराबर हैं, नहीं. हमें आगे बढ़ना है. हमें क्या करना है कि जब दो संख्या सेम, दो अंक यहाँ पे हमारे पास बराबर हैं, तो हम एक कदम हम लोग बाईं ओर, एक कदम हम लोग दाईं ओर मुड़ेंगे, ठीक. तो यहाँ पर देखिए, हम यहाँ पे एक कदम दाईं ओर मुड़ गए हैं. तो इकाई, दहाई, सैकड़ा और हजार. तो हम हजार पे थे, अब हम लोग आ गए हैं सैकड़ा पे. तो सैकड़ा के अंकों को देखिए, यहाँ पर 4 है और यहाँ पर 6 है. तो अब हम लोग आसानी से इनकी तुलना कर सकते हैं. 6 बड़ा है तो खुला किनारा रहेगा 6 की ओर और बंद किनारा रहेगा 4 की ओर, जिससे हमें पता चलता है कि 4673 4495 से बड़ा है. लेट अस टेक वन मोर एग्जांपल. सो लेट अस से वी हैव 3345 over here. Now we have 3345 here and we have to compare this with 3323. Now start from the left, we have 3, 3, both are same. What will we do? Move one step towards right. So what will we get to find here? On the hundreds place, okay, we have 3. Now here on the hundreds place we have 3, both are same. Now what we will do? Remember, whenever you find the digits which are of the same value in comparison, always move one step towards right. So if we have 3 and 3 both equal at the hundreds place, move to the tens place. That is 4 here and that is 2 here. So 4 and 2, which is greater? Of course, between 4 and 2, 4 is greater, open end towards 4 and closed end towards 2. So what you will do is simply do this mark here, just a second, like this, okay. So दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, एक और उदाहरण की मदद से मैंने इसको सॉल्व करने की कोशिश करी है. देख सकते हैं हमारे पास दो संख्या है 3345 3323, और हमें इनकी तुलना करनी है. तो जैसा कि मैंने आपको बताया, बाईं ओर से शुरू कीजिए. पहली संख्या हमारे पास में है 3345, इसकी बाईं ओर में हमारे पास में 3 आता है. यहाँ पे देखिए 3323 बाईं ओर पे है 3, जो कि है, दोनों है हजार की प्लेस पे, हजार वाले पे. तो यहाँ पे देखिए आगे हम दोनों सेम हैं, दोनों बराबर हैं, तो हम यहाँ पे दाईं ओर मुड़ेंगे, दाईं ओर चलेंगे एक स्टेप. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जब हम दाईं ओर जाएंगे तो हम सैकड़ा पे आ जाएंगे. तो यहाँ पे हमारे पास 3 है, इधर हमारे पास 3 है, अभी भी दोनों बराबर है. तो अब क्या करें? इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा कि जब भी आपके पास दो अंक आते हैं बराबर, जब किसी आप संख्या की तुलना करते हैं, आप हमेशा दाईं ओर मुड़ते हैं, ठीक. तो यहाँ पे देखिए, अब हमारे पास सैकड़ा की प्लेस पे 3 और 3 है, तो हम यहाँ पे इसको खत्म नहीं कर सकते. हमें अभी एक और बार दाईं ओर मुड़ना पड़ेगा, दाईं ओर जाना पड़ेगा. तो यहाँ पे हमारे पास, हम आ जाएंगे दहाई वाले प्लेस पर. तो यहाँ पे हमारे पास 4 है, यहाँ पे हमारे पास 2 है. तो यहाँ पे आप जानते हैं 4 बड़ा है 2 से, तो यहाँ पे खुला किनारा रहेगा 4 की ओर और बंद किनारा 2 की ओर. तो जैसे हमें पता चल जाता है कि 3345 इज ग्रेटर देन 3323. तो जैसा कि हमें यहाँ पे उत्तर मिल गया है, 3343 से बड़ा है. और दोस्तों आज के लिए इतना ही. Friends, that's all for today. If you are new to my YouTube channel, don't forget to subscribe and hit that bell icon down below so that you get notified whenever I upload a new video.
Also leave a like on this video. Till then, stay home, stay safe, wear a mask, maintain social distancing and take good care of yourself. Bye-bye.